गाइस हम कर रहे हैं यहाँ पेंट। वो देखो लड़का लगा हुआ है, वो प्राइमर मार रहा है गेट पे। हम ये कमरा बंद कर रहे हैं, ये देख लो। 4-5 कारीगर लगे हुए हैं, 3-4 इस कमरे के अंदर है। 20 मिनट के अंदर अंदर कमरा पूरा फाइनल हो गया, 2 ऊपर 2 नीचे। ठीक है, छत फाइनल हो चुकी है। हल्की फुल्की टचिंग करनी है, जो हल्का सा लग गया ब्लैक पेंट वो टचिंग कर देंगे अभी। ठीक है, 2 सीढ़ी 4 बंदे हैं। इसको सारा पेंट उतारने के बाद में इसका जो लगा हुआ फिर उस पर दोबारा नई से दोबारा पेंट करेंगे। ऐसे इस गेट पे करेंगे। इसको सारा घिसने के बाद, सब हटाने के बाद पेंट करेंगे दोबारा से।